بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طوعا. بسم الله الرحمن الرحيم. ساری نافلہ نمازوں کا وقت آپ کو بتایا جا چکا، آخر میں ایک بات رہ گئی ہے کہ اگر کسی مجبوری کی وجہ سے آپ ظہر کی نافلہ بلکہ ظہرین کی نافلہ اس کے وقت میں نہ پڑھ پائیں تو ایسی صورت میں جو وقت بتایا گیا ہے ظہرین کی نافلہ کا، اس سے پہلے بھی ظہرین کی نافلہ پڑھی جا سکتی ہیں، جیسے آیت اللہ سیستانی کے یہاں نماز شب کا وقت مغرب کی نماز سے شروع ہو جاتا ہے، اسی طرح سے یہاں پر بھی اگر مجبوری ہے تو ظہر کی نافلہ جو اس کا وقت ہے، اس کا وقت کیا ہے؟ ظہر کی نافلہ کا وقت کون سا ہے؟ ظہر سے پہلے مگر زوال کے بعد، تو زوال کے بعد ویسے پڑھنی ہوتی ہے، مگر اگر کوئی پریشانی ہے، عذر ہے، تو زوال سے پہلے بھی اگر آپ پڑھنا چاہیں تو کوئی حرج نہیں، مثلا کوئی ایسی پریشانی ہوگی کہ اس وقت نہیں پڑھ سکیں گے تو آپ 11 بجے مثلا، ابھی زوال کا وقت نہیں آیا، اس وقت میں آپ ظہرین کی نافلہ پڑھ سکتے ہیں، ایک بات. دوسری بات یہ کہ ظہرین کی نافلہ کا جو آپ کو طریقہ یا وقت بتایا گیا وہ جمعہ کے دن کے علاوہ ہے، جمعہ کے دن میں ایک الگ طریقہ کار ہے، اس کو جمعہ کی نافلہ کے طور پر پڑھا جاتا ہے، ظہرین کی نافلہ کے طور پر نہیں پڑھا جاتا ہے. تو جمعہ کی نافلہ ذرا سی مختلف ہوتی ہے ظہرین کی نافلہ سے، وہ کیا طریقہ کار ہے وہ ابھی سمجھا رہے ہیں. پہلے وہ ظہر کی نافلہ کا مسئلہ سمجھ لیں. مسئلہ نمبر 506، یجوز و تقدیم و نافلۃ ظہرین علی الزوال فی غیر یوم الجمعۃ اذا کان لہ عذر. کہتے ہیں کہ ظہرین کی نافلہ جمعہ کے دن کے علاوہ، جمعہ کی تب بات الگ سے بتائیں گے، جمعہ کے دن کے علاوہ اگر کوئی عذر ہے، کوئی پریشانی ہے تو زوال سے پہلے پہلے اگر پڑھنا چاہیں تو پڑھ سکتے ہیں. ولو عرفی من الاتیان بہما بعد الزمان، چاہے وہ عذر، وہ مجبوری، وہ معذوری شرعی معذوری نہ ہو. ایک تو ہوتی ہے شرعی معذوری. شرعی معذوری کیا ہے؟ مثلا کہ ابھی زوال کا وقت ہی نہیں آیا، یہ معذوری ہے. ہم اگر ابھی ظہر کی نماز پڑھنا چاہیں تو نہیں پڑھ سکتے ہیں، اس لیے کہ شرعی معذوری، عذر ہے. مگر آپ کے لیے جو بات بیان کی جا رہی ہے وہ ایسا نہیں کہ شرعی معذوری، عرفی معذوری بھی ہو. عرفی کا مطلب یہ ہوا کہ اب آپ کی کوئی پریشانی ہے اور عرفاً یہ کہا جا رہا ہے کہ نہیں، آپ کے لیے دشوار ہے اس وقت میں نماز پڑھنا. یعنی فرض کیجئے کہ کوئی ایسا سفر اختیار کر رہے ہیں کہ جس میں آپ نہیں پڑھ پائیں گے. نہیں پڑھ پائیں گے کا مطلب یہ ہوا کہ آپ کا سفر تو ہے، مثلا ٹرین جانے والی ہے یا پلین جانے والا ہے، مثلا آپ کا پلین جانے والا ہے مثلا 1 بجے یا 1:45 بجے اور نماز کا زوال کا وقت ہوتا ہے 12:30 بجے،
तो अगर आप अव्वल वक्त में नमाज़ पढ़ना चाहते हैं, जिसकी बहुत ताकीद भी है, तो 12:30 से लेकर 1:45 तक आपके पास टाइम है, आप पढ़ सकते हैं, कोई हरज नहीं। मगर आप नहीं पढ़ पाएंगे उसमें। क्यों नहीं पढ़ पाएंगे? इसलिए कि आपको प्लेन में बिठा दिया गया होगा या ट्रेन में बिठा दिया गया होगा, तो आप नीचे नहीं उतर सकते। अब तो आप ट्रेन में बैठ गए, नीचे नहीं उतर सकते। अब क्या करना पड़ेगा आपको? एक तरीका तो ये है कि ट्रेन के अंदर नमाज़ पढ़ लें या प्लेन के अंदर नमाज़ पढ़ें, मगर ये फ़कत मजबूरी में होता है। अगर 12:30 बजे से लेके 6:30 बजे तक दरमियान में कहीं भी आपको मौका मिलेगा कि आप उतर जाएंगे नीचे, तो ऐसी सूरत में फिर प्लेन के अंदर या ट्रेन के अंदर नमाज़ नहीं पढ़ सकते, फिर नीचे उतर के ही पढ़ना पड़ेगी। मगर अब जब आप उतर के पढ़ेंगे तो कौन सी नमाज़ पढ़ेंगे? वो कसर नमाज होगी, वो होगी नहीं। तो आप जब कसर नमाज़ पढ़ेंगे तो उसकी नाफिला भी नहीं होती, कसर की कोई नाफिला नहीं होती, लिहाजा ये भी एक मजबूरी होगी। तो आपने कहा कि भाई 12:30 से 1:45 तक मुझे अगर कहीं मौका मिल रहा है तो मैं उस वक्त में नमाज़ पढ़ लूँगा, नाफिला उससे पहले पहले पढ़ लेता हूँ। तो वो जो पढ़ेंगे वो जवाल से पहले पढ़ेंगे तो ठीक है, फिर मसला नहीं। तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो उज़र शरई उज़र हो, कोई उर्फ़ी उज़र भी हो, किसी बीमारी का मसला हो गया हो या कोई और मसला हो तो भी मान लिया जाएगा, इसमें भी इजाज़त है। अब आ जाइए जुमे की नाफिला नमाज़ें। ज़ोहरैन की नाफिला नमाज़ें होती हैं कितनी? ज़ोहर की कितनी होती है? 8। असर की? 8। आसान, माशाल्लाह लग रहा है कि आप लोग भी पढ़ रहे हैं। 8 और 8 16 रकअतें नमाज वैसे तो होती हैं ज़ोहर और असर की, लेकिन जुमे के दिन 20 रकअत नाफिला होती है। और ये 20 की 20 रकअत यूँ समझ लीजिए कि जुमे से पहले पड़ी जाती है। और ये 20 रकअत नाफिला नमाज, ये ज़रूरी नहीं है कि आप नमाज जुमा पढ़ें तो ही 20 रकअत पढ़ेंगे, नहीं। आप नमाज जुमा ना पढ़ें, आप वही ज़ोहरैन की नमाज़ पढ़ें, इसलिए कि नमाज जुमा वाजिब तखीरी, आप चाहें तो पढ़ें चाहें तो ना पढ़ें। लिहाजा अगर आप नहीं पढ़ना चाहते हैं तो ज़ाहिर है फिर आप ज़ोहर असर की नमाज़ पढ़ेंगे, ज़ोहर असर की नमाज़ भी पढ़ें तब भी, चूँकि जुमे का दिन है या लिहाजा नाफिला हो जाएगी 20 रकअत। और ये सब की सब जवाल से पहले पढ़ी जाती, सिवाय 2 रकअत के, वो जवाल के बाद भी पढ़ सकते हैं। यानी 18 रकअत आप जवाल से पहले पढ़ेंगे। तो जवाल से पहले पढ़ेंगे का मतलब ये हुआ कि जब सुबह सूरज निकला है वहाँ से लेके जवाल तक आप जब चाहें नमाज़ पढ़ सकते हैं 18 रकअत। अगर हम फ़र्ज़ करें कि सुबह 6 बजे सूरज निकलता है और 12:30 बजे ज़ोहर का वक्त होता है, तो 6 के बाद और 12:30 से पहले पहले ये 18 रकअत नमाज आप जब चाहें पढ़ लें। बल्कि अगर आप 20 की 20 रकअत भी पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, कोई बात नहीं। हाँ, मगर बेहतर तरीक़ा क्या है? ये 20 रकअत नमाज पढ़ने का बेहतर तरीक़ा क्या है? ये तो हमने आपको बता दिया कि सुबह सूरज निकलने के बाद से लेके जवाल से पहले पहले आप जब चाहें 20 रकअत नमाज़ पढ़ लें, 2-2 रकअत करके। लेकिन इसमें भी एक बेहतर तरीक़ा है कि किस तरह से किन औकात में नमाज़ पढ़ी जाए 20 रकअत, तो ज़्यादा बेहतर है। व अम्मा नाफिलो तो यौमिल जुमअते वहिया 20 रकअत। सबसे पहली बात तो ये कि जुमा की नाफिला 20 रकअत हैं, फल औला तफरीक़ुहा, मगर बेहतर यह है कि यह 20 रकअत एक साथ ना पढ़ी जाए, टुकड़े टुकड़े में पढ़ी जाए। अब कैसे टुकड़े टुकड़े में पढ़ी जाए वो समझा रहे हैं। बे यातिया सितन मिनहा इन द इम्बिज़ात शम्स व सितन इन द इर्तिफाया व सितन कबल ज़वाल व रकअतैन इन दो। कहते हैं कि सबसे पहले 6 रकअत पढ़ी जाए जब सूरज निकल लाओ उस वक्त। बस अभी भी सूरज निकला है उसी वक्त आप 6 रकअत नमाज़ पढ़ें, उसके बाद मज़ीद 6 रकअत पढ़ें जब सूरज ज़रा बुलंद हो जाए, यानी सूरज निकलने के तकरीबन 2 घंटे के बाद उस वक्त आप पढ़ लें।
अब वो 2 घंटे अलग अलग टाइम में अलग अलग होंगे। मसलन फ़र्ज़ कीजिए कि अगर सूरज 7 बजे निकल रहा है तो हो जाएगा मसलन 9 बजे 9:30 बजे उस वक्त पढ़ लें, और अगर 6 बजे निकल रहा है मसलन तो आप 8:30 बजे पढ़ लें। तो 6 रकत हो गई सूरज निकलते वक्त, और 6 रकत हो गई जब सूरज बुलंद हो गया है, और 6 रकत जवाल से पहले पहले यानी 12:30 से पहले पहले आप पढ़ लें, 12 बजे पढ़ लें मसलन 6 रकत। तो ये 3 मरतबा 6 6 6 18 रकत हो गई, और बाकी 2 रकत ये कहते हैं जवाल के वक्त में पढ़ें, जब जवाल का वक्त हो उस वक्त पढ़ें। ये बेहतर तरीक़ा है जुमे की नाफिला पढ़ने का, मगर लाजमी नहीं है कि इसी तरह से पढ़ें। सूरज निकलने के बाद से लेके जवाल तक आप जिस तरह से भी चाहें, अगर 1 साथ 20 रकत पढ़ना चाहते हैं तो 1 साथ 20 रकत भी पढ़ लीजिए, कोई हर्ज नहीं है। एक सलावत पढ़ें, ये गुफ्तगू मुकम्मल हुई। अब आ जाइए ज़रा आम तौर पर जो अब तक के मसाइल आए वो सारे मसाइल औकात के थे, वक्त क्या होता है नमाज का, अव्वल वक्त आखिर वक्त, इसी तरह से नाफिला का अव्वल वक्त आखिर वक्त, इसी तरह से फजीलतों का वक्त, ये सारे औकात की गुफ्तगू थी जो मुकम्मल हो गई। अब आइए, कुछ अफराद ऐसे हैं कि जिन पर नमाज़ें वाजिब नहीं हैं, यानी इंसान है मगर नमाज वाजिब नहीं है, मसलन बच्चा है नमाज वाजिब नहीं है उसमें, यानी इसका मतलब यह हुआ कि बावजूद उसके कि ये इंसान है मगर मुकल्लफ नहीं है लिहाजा नमाज वाजिब नहीं। मगर कुछ ऐसे मकामात हैं कि जहाँ मुकल्लफ हो उसके बावजूद उस पर नमाज वाजिब नहीं है, तो ये समझा रहे हैं कि नमाज कैसे वाजिब होती है, मुकल्लफ हो उसके बावजूद नमाज वाजिब नहीं है। क्यों? इसलिए कि ये बेहोश पड़ा हुआ है, बेहोश है नमाज पढ़ ही नहीं सकता, है मुकल्लफ मगर बेहोश पड़ा है, या मसलन कौमे में है तो कभी कभार तो लोग 20-20 साल तक कौमे में पड़े होते हैं, 20 साल तक कौमे में पड़ा हुआ है, ये मुकल्लफ है मगर इस पर नमाज वाजिब नहीं होगी। तो कुछ ऐसे अफराद हैं कि जिस पर नमाज वाजिब नहीं होती, मगर आम हालात में सूरत हाल क्या होती है कि हम ये कहें कि मुकल्लफ है लिहाजा अब इस पर नमाज वाजिब हो गई। नमाज वाजिब हो गई का मतलब क्या है कि चाहे अब बेहोश भी हो गया तो तब भी नमाज वाजिब हो गई। तो कहते हैं कि कुछ ऐसे अफराद हैं कि जिस पर नमाज वाजिब नहीं होती है मगर नमाज वाजिब हो जाएगी कुछ शरायत के साथ। कुछ शरायत के साथ का मतलब क्या है? जोहर की नमाज का वक्त है 12:30 बजे से लेकर मसलन 6:30 बजे तक, लेकिन ये शख्स ऐसा है कि 12:30 बजे के बाद 5 मिनट जब हुए तो उसके बाद ये बेहोश हो गया, 5 मिनट वक़्त गुजरे थे और ये बेहोश हो गया। सवाल ये पैदा होगा कि अब इस पर जोहर की नमाज वाजिब है कि वाजिब नहीं? फ़कत 5 ही मिनट मिले हैं उसको, इस पर जोहर की नमाज वाजिब होगी कि वाजिब नहीं? अच्छा, ये मसला आम तौर पर बहुत कम पेश आएगा, बेहोश होने वाला मसला तो बहुत कम पेश आएगा, लेकिन ख़वातीन के लिए तो हर महीने का मसला ये कि 12:30 बज के 5 मिनट हो गए और नजासत तारी हो गई, अब ये नमाज वाजिब है कि वाजिब नहीं? ये तो हर महीने का मसला है उनका, फिर क्या होगा? अगर नजासत तारी हो गई तो नमाज वाजिब नहीं है, नमाज नहीं पढ़ सकती अब ये, ठीक है, मगरिब इशा की नमाज नहीं पढ़ेंगी, फजर की नमाज नहीं पढ़ेंगी, जितने दिन नजासत तारी रहेगी इतने दिन नजासत नहीं नमाज नहीं पढ़ेंगी। मगर सवाल ये पैदा होता है कि 12:30 बज के 5 मिनट हो गए तो अब नमाज ये पढ़नी पड़ेगी कि नहीं पढ़ना पड़ेगी? अब ये सारे मसाइल हैं, ज़रा इस पर ज़्यादा तवज्जो चाहिए, इसलिए कि ये वाले मसाइल आमतौर पर बयान होते नहीं, बयान नहीं होते का मतलब ये कि बार बार बयान नहीं होते, वरना जो मगरिब का वक्त यहाँ से यहाँ तक है, जोहर का वक्त यहाँ से ये बार बार आप सुनते रहते हैं इसलिए आपको प्रैक्टिस में रहता है। और दूसरी बात यह कि आप
रोज़ाना इस पर अमल भी कर रहे होते हैं ये याद रहता है, मगर ये वाले मसाइल ऐसे हैं जो रोज़ाना अमल नहीं कर रहे होते। मगर ख़वातीन को कम अज़ कम महीने में एक मरतबा ये मसला ज़रूर ऐसा पेश आ सकता है, तो फिर ऐसी सूरत में ये मसाइल का आपके लिए भी समझना ज़रूरी है और घर वालों को समझाना भी ज़रूरी है। अल-फ़स्लु सालिस इज़ा मज़ा अलल मुकल्लफ़ मिन अव्वल वक़्ते मिक़दार अदा सलात नफ़्सहा बिहसब हालिही फ़ी ज़ालिकल वक़्त मिनल हज़र व सफ़र व तयम्मुम वल वुज़ू वल ग़ुस्ल वल मरज़ व सिहत व नहव ज़ालिक वलम युसल्ला हत्ता तरा अहदुल आज़ार अल मानियत मिन अत तकलीफ बिस सलात मिसल जुनून वल हैज़ वल इग़्मा वजबा अलैहिल क़ज़ा। कहते हैं कि अगर नमाज की मकदार के बराबर, नमाज की मकदार के बराबर का मतलब क्या है, हमने तो फ़र्ज़ किया कि ज़ोहर की नमाज मसलन ये आदमी 5 मिनट में पढ़ता है, लेकिन अगर कोई शख्स ज़ोहर की नमाज 3 मिनट में पढ़ता है, कोई ऐसा फ़र्द है, तो जितना भी नमाज का वक्त हो, ज़ोहर की नमाज ना हो मसलन फजर की नमाज हो, फजर की नमाज ये कितनी देर में पढ़ लेता है, जितनी देर उसको नमाज पढ़ने के लिए चाहिए इतना टाइम इसको नमाज का मिल गया, चाहे वो फजर की नमाज हो, मगरिब की नमाज हो, ज़ोहर की नमाज हो, जितना नमाज के लिए टाइम चाहिए इतना टाइम इसको मिल गया। अलबत्ता उसकी हालत और उसकी कैफियत को देखते हुए, वो क्या है, वो ये कि देखना पड़ेगा कि ये अपने शहर में ठहरा हुआ है, अपने शहर में मुकीम है, या मुसाफिर है, इसको वुज़ू की ज़रूरत है या तयम्मुम की ज़रूरत है, कैसी ज़रूरत है इसको, या इसको गुस्ल की ज़रूरत है मसलन, इसी तरह से मरस का मामला है या सेहत का मामला है, यानी अब ये देखना पड़ेगा इसको कि नमाज के जितना टाइम तो मिल गया इसको। मसलन हम एक मिसाल बना रहे हैं, फ़र्ज़ कीजिए कि हमने कहा कि 12:30 बज के 5 मिनट, तो 5 मिनट के अंदर अंदर तो नमाज़ पढ़ सकता है, ज़ोहर की नमाज़ कम अज़ कम आराम से हो सकती है 5 मिनट की नमाज। अब ज़ोहर की नमाज मसलन ये 5 मिनट में पढ़ सकता था, मगर ये ख़ातून इसी वक्त में बाज़ार में ख़रीदारी कर रही है, तो बाज़ार में ख़रीदारी कर रही है तो 5 मिनट के अंदर अंदर ये कैसे वुज़ू करे, कैसे जमा नमाज की जगह तलाश करे, नमाज कहाँ पढ़े, हिजाब चाहिए इसको, तो इसके लिए तो 5 मिनट के अंदर अंदर मुमकिन नहीं होगा। तो कह रहे हैं कि फिर ये सारी कैफियतें देखें, या मसलन फ़र्ज़ कीजिए कि एक आदमी मरीज़ है, या मसलन एक औरत बूढ़ी है बहुत, बुढ़ापे की वजह से इसको उठते उठते इतनी देर लग जाएगी कि जितनी देर में 5 मिनट गुजर जाएंगे आराम से, और या कोई मर्द बूढ़ा है मसलन, इस तरह से उसने उठते उठते इतनी देर कर दी कि नमाज के 5 मिनट आराम से गुजर गए, उसके बाद बेहोश हो गया वो, 80 साल का बूढ़ा था मसलन, बीमारी थी उसको ऐसी, और फिर बेहोश हो गया वो, तो अब ये 5 मिनट के अंदर अंदर ये कुछ कर नहीं सकता था, तो इसके लिए 5 मिनट नहीं शुमार होंगे, फिर इसके लिए वो सारी चीज़ देखना पड़ेंगे कि ये उठ के अगर मुसल्ले पर जाए तो इतनी देर में नमाज पढ़ सकता है कि नहीं पढ़ सकता। अच्छा, ये जो हमने जुमला कहा ये ठीक नहीं है, उठ कर मुसल्ले पर जाए ये वाला जुमला ठीक नहीं, यानी ये अगर नमाज़ पढ़े, एक जवान आदमी नमाज पढ़े उसको कम टाइम चाहिए, एक बूढ़ा और मरीज़ आदमी नमाज पढ़े उसको ज़्यादा टाइम चाहिए, तो उसके एतबार से देखेंगे कि कितना टाइम चाहिए। और इसी तरह से एक मुसाफिर मसलन नमाज पढ़े या एक शहर में रहने वाला नमाज पढ़े उसमें भी फ़र्क होता है, तो ये सारी कैफियत देख के अंदाज़ा करेंगे कि जितना इसको वक्त मिला है नमाज का, इतने वक्त में नमाज पूरी हो सकती थी कि नहीं, फ़कत नमाज की बात हो रही है, नमाज पूरी हो सकती थी नहीं, अगर नमाज पूरी हो सकती थी और उसने नहीं पढ़ी तो ऐसी सूरत में इस नमाज की इसको क़ज़ा करना पड़ेगी, इस नमाज की क़ज़ा होगी, यानी जितना टाइम इसको नमाज पढ़ने के लिए चाहिए फ़कत उसके लिए, अगर इस टाइम में इसने नमाज नहीं पढ़ी और फिर कोई ऐसी रुकावट तारी हो गई, ख़वातीन हैं तो मसलन नजासत तारी हो गई, मर्द है तो मसलन बेहोशी तारी हो गई, इस तरह की रुकावट तारी हो गई कि फिर बाद में नमाज नहीं पढ़ सके, तो ऐसी सूरत में इस नमाज की इसको क़ज़ा करना पड़ेगी।
इसमें वो भी आ गए, जवान भी आ गए इसमें। जवान आ गए का मतलब क्या है कि फ़र्ज़ कीजिए कि 12:30:05 हो गए, इसको तो मालूम है कि 12:30 से 6:30 तक नमाज का वक्त होता है, मगर ये बेचारा अपने घर से बाहर निकला मदरसे आने के लिए, खुदा ना करे या दफ्तर में जाने के लिए या अपने काम से जाने के लिए, दरमियान में किसी ने गोली मार दी, मर गया। तो अब 12:30:05 तो हो गए, नमाज का वक्त हो गया, तो अब क्या है कि इस पर ये वाली नमाज कज़ा है, ये वाली नमाज कज़ा है। इसका मतलब है कि अब देखना पड़ेगा कि बड़े बेटे पर वाजिब होती है कि वाजिब नहीं होती, वो सारे जो मसले हैं। तो ये याद रखिए कि जितना नमाज के लिए वक्त चाहिए इतने वक्त में अगर कोई शख्स, इसीलिए कहा जाता है अव्वल वक्त में नमाज़ पढ़ लीजिए, यहाँ नमाज का वक्त हुआ यहाँ सबसे पहले नमाज़ पढ़ें, बाकी सारे काम बाद में, ताकि कोई कज़ा का मसला ही ना रहे बिल्कुल। तो किसी वजह से भी वह नमाज का वक्त था, उसमें नहीं पढ़ी नमाज, उसके बाद कोई रुकावट तारी हो गई, वो नहीं पढ़ सका, वो तो कहते हैं अब इस नमाज की कज़ा इसको करना पड़ी। जो मिसालें दी हैं इन्होंने वो है मसलन जुनून तारी हो गया, यानी वो पागल हो गया, एक मिसाल ये भी होगी कि 12:30:05 गुजरे, नमाज का वक्त जितना होना चाहिए, उसके बाद मसलन इसको दौरा पड़ गया पागलपन, या मसलन ख़वातीन हैं उसको नजासत तारी हो गई, या मसलन कोई बेहोश हो गया, या इस जैसी कोई और परेशानी तारी हो गई। इनकानतल मुकदमात हासिलतन और मज़ा मिनल वक्त बे मकदार इम्कान तहसील। अच्छा, पहले तो एक बात बता रहे हैं, ये जो दरमियान में तफसील आई कि मसलन एक औरत बाज़ार में ख़रीदारी कर रही है 12:30 मसलन, तो पहले इस मसले को तकसीम कर रहे हैं, यूं ना समझे कि ये अभी फतवा बता रहे हैं, अभी इस मसले को तकसीम कर रहे हैं कि नमाज पढ़ने के लिए जो जो चीज़ें चाहिए ये इस औरत को हासिल हैं कि हासिल नहीं है। मसलन अगर ये 12:30 मार्केट में है और इसने वुज़ू नहीं किया हुआ है तो वुज़ू के लिए उसको जगह चाहिए, या मसलन उसको पहले गुसल वाजिब था तो गुसल के लिए जगह चाहिए, या वुज़ू गुसल नहीं चाहिए था उसको तयम्मुम करना चाहिए था तो तयम्मुम के लिए जगह चाहिए, फिर नमाज पढ़ने के लिए वो कोई ऐसा मकाम चाहिए कि जहाँ खड़े होकर मकाम नमाज पढ़ सके, तो ये सारी चीज़ें उसको चाहिए। ये जो हमने मसला बताया कि 12:30:05 ये उन अफराद के लिए है कि जिनके पास ये सारी चीज़ें मुहैया थी पहले से वुज़ू था मसलन औरत के पास, औरत मसलन घर के अंदर ही थी, नमाज पढ़ने की गुंजाइश मौजूद थी, यानी मुसल्ला वो बिछा सकती थी सब कुछ, तो सारे मुकद्दमात हासिल थे, सारी जो नमाज से पहले पहले करने वाली चीज़ें हैं ये सारी चीज़ें हासिल थी, वो औरत मसलन बावजू रहती है जैसे तलबा बावजू रहते हैं, ये औरत मसलन बावजू रहती है तो इसका मतलब वज़ू भी इसके पास है। अब उसके बाद अगर 12:30:05 गुजर गए और इसने नमाज नहीं पढ़ी तो ये वाली नमाज उसको कज़ा करना पड़ेगी, लेकिन अगर ये चीज़ हासिल नहीं थी इसको तो क्या होगा, ये ऐसे मकाम पर है कि जहाँ भी वुज़ू के लिए जगह चाहिए, नमाज के लिए जगह ढूंढना पड़ेगी इसको, तो अब क्या होगा, अब उसका अलग मसला है। ये उसका मसला था कि जिसके पास सारी तैयारी पहले से मुकम्मल थी, फ़कत नमाज के लिए जितना टाइम चाहिए था इतना टाइम गुजर गया और इसने नमाज़ नहीं पढ़ी, तो कहते हैं कि इसको नमाज़ कज़ा करना होगी। अब आइए जिसको तैयारी भी चाहिए, तैयारी में वो वुज़ू है, वो हिजाब है, वो जगह है, सब सारी चीज़ें, बलिल अहवतु वुजूबन अलक़ज़ा व इन लम यमज़ ज़ालिकल मिक़दार, बल हत्ता लौ तमक्कन मिन तयम्मुम बदल अनिल वुज़ू अविल गुस्ल वलम यतमक्कन मिन्हुमा लिज़ीक़िल वक़्त। कहते हैं कि बल्कि एहतियात वाजिब है कि फिर भी कज़ा करनी पड़ेगी, अगरचे इतनी मकदार में वक्त ना गुजरा हो, इतनी मकदार में वक्त ना गुजरा हो का मतलब क्या है कि सारी तैयारी करके और नमाज़ पढ़ती तो सारी तैयारी के लिए जितना वक्त चाहिए मसलन इतना वक्त नहीं गुजरा, सारी तैयारी के लिए मसलन हम एक मिसाल बना रहे हैं, मसलन आधा घंटा चाहिए उसको, तो आधा घंटा और 5 मिनट
यूं चाहिए था। कहते हैं कि ये आधा घंटा एहतियात वाजिब ये है कि चाहे आधा घंटा ना भी गुजरा हो, वो 5 ही मिनट गुजरे हों, तब भी एहतियात वाजिब है कि कज़ा करे। हत्ता अगर वो वुज़ू और गुसल के बदले तयम्मुम कर सकती हो और उसने तयम्मुम ना किया हो, इसलिए कि तयम्मुम कर सकती हो का मतलब क्या है कि इसको इसके पास वक्त तंग है और उसको तयम्मुम कर लेना चाहिए। अब इस मसले को थोड़ा सा और समझाना पड़ेगा, वक्त तंग का मतलब क्या है। अभी तो वक्त शुरू हुआ है, वक्त तंग कहाँ है। तो ये जो बता रहे हैं कि वक्त तंग है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि ख्वातीन को आम तौर पर पता चल जाता है या अंदाज़ा हो जाता है कि किसी वक्त भी नजासत तारी हो सकती है। यानी अगर मैंने नमाज के लिए तैयारी पूरी नहीं की है तो किसी वक्त भी नजासत शुरू हो सकती है। अब इसका मतलब क्या है, कभी कभार ऐसा होता है कि किसी वक्त भी नजासत शुरू हो सकती है का मतलब है क्या, गुसल वाजिब था, अगर गुसल करने जाएंगे तो नजासत शुरू हो जाएगी। तो कहते हैं कि गुसल ना करें, तो जल्दी जल्दी तयम्मुम करें और पहले नमाज पढ़े। ये 5 मिनट का टाइम जो है, इस 5 मिनट के टाइम के अंदर अंदर जल्दी जल्दी तयम्मुम करें और नमाज पढ़ ले। तो इसका मतलब है कि इसके लिए वक्त तंग है, ये औरत अब गुसल नहीं कर सकती है। या कभी कभार वुज़ू का मामला भी आ जाता है कि वुज़ू करने जाएगी तब भी टाइम निकल जाएगा, तो कहते हैं कि छोड़ दे फिर वुज़ू, इसकी ज़िम्मेदारी है जल्दी जल्दी तयम्मुम करके नमाज को वक्त के अंदर अंदर पढ़ ले। ऐसा करना चाहिए था मगर इसने नहीं किया और नमाज का वक्त निकल गया। तो कहते हैं कि ये औरत भी नमाज की कज़ा करेगी। अच्छा, जो नमाजें नजासत के दौरान में निकल जाती हैं, आम तौर पर 5 दिन 6 दिन 7 दिन नजासत के तारी रहते हैं, इन 7 दिनों में ये नमाज नहीं पढ़ सकती है। यानी नमाज पढ़ना भी चाहे तो उसको इजाज़त नहीं है नमाज पढ़ने की, नहीं पढ़ सकती है। अच्छा, सवाल ये है कि इन 7 दिनों में जो नमाजें छोड़ी हैं, क्या इनकी कज़ा करनी है? नहीं, इनकी कज़ा भी नहीं करनी, लाजमी नहीं है कज़ा, इनकी कज़ा भी नहीं करनी। मगर अगर ऐसी सूरत हाल पेश आ गई है कि ये इतना वक्त मिल गया था कि ये नमाज़ पढ़ सकती थी और नहीं पढ़ी, तो इस नमाज की कज़ा करनी पड़ेगी। यानी क्या मतलब, इसको इतना वक्त मिल गया था कि ये जोहर की नमाज़ पढ़ सकती थी, फिर जोहर के बाद नजासत तारी हो जाती और नहीं पढ़ सकती, तो असर की नमाज की कज़ा नहीं करनी इसको, मगर जोहर की नमाज की कज़ा करनी है इसको। ये है मतलब, या मतलब मगरिब की नमाज की कज़ा करनी है, ईशा की नमाज की कज़ा नहीं करनी, जो भी वक्त हो नमाज कह सकते। ये तो हो गई गुफ्तगू सारी उन अफराद के लिए कि जिनको बस नमाज पढ़ने का टाइम मिला था और उस टाइम में उन्होंने नमाज नहीं पढ़ी, तो कहा कि इनको नमाज की कज़ा करना पड़ेगी। फिर चाहे बाद में कोई भी ऐसी मजबूरी तारी हो जाए कि जिसकी वजह से नमाजें ना पढ़ सकें, तब भी नमाजों की कज़ा करनी है। अब आइए उन अफराद का मसला कि जिनके लिए पूरे नमाज के औकात में मजबूरी तारी रही। पूरे नमाज के औकात का मतलब क्या है, 12:30 बजे से 6:30 बजे तक जो पूरा नमाज का वक्त है, इस पूरे वक्त में अगर किसी को मजबूरी तारी रहे तो क्या होगा। अब ख्वातीन की मिसाल तो अभी हमने आपको बता दी, 5 दिन 6 दिन 7 दिन उनके मसलन इस तरह से चलता है, तो ये पूरे 7 दिन इसी तरह से मजबूर हैं। लेकिन ये भी मुमकिन है कि कोई शख्स बेहोश हो गया और बेहोश हुआ 12 बजे से लेकर 7 बजे तक, तो पूरा जोहर असर का टाइम निकल गया उसका, 7 बजे वो होश में आया। तो कहते हैं 7 बजे अगर होश में आया है तो फिर जोहर असर की कज़ा इस पर वाजिब नहीं है। पूरा जो नमाज का टाइम हो उस पूरे टाइम में अगर कोई मजबूरी लाहक हो जाए और पूरे टाइम में ये नमाज पढ़ने के काबिल ना रहे, तो कहते हैं कि फिर इस नमाज की कज़ा नहीं होती है। जैसे ख़वातीन के लिए 6-7 दिन की कज़ा नहीं होती है, इस तरह से इनके लिए पूरे टाइम की कज़ा नहीं होगी। व अम्मा मा इस्तिआबिल उज़्र लिल जमील वक़्ते फला यजबुल क़ज़ा फिल आज़ारिल मुतक़द्दमते व नहवा। पूरे वक्त के अंदर अगर कोई उज़र पेश रहा है, वो उज़र के जो पहले बताए गए हैं, मसलन पागल रहा है या
औरत मसलन नजासत में रही है या कोई बेहोश रहा है या इससे मिलता जुलता मसलन कोमे में चला गया है मसलन कोई शख्स, तो ऐसी सूरत में ये इस नमाज की कज़ा इसको नहीं करना होती है। अच्छा, ये मसला आप उन लोगों के लिए बड़ा काम का समझें कि जो बुढ़ापे में होते हैं या बड़े शदीद किस्म के मरज़ में होते हैं। बुढ़ापे में क्या होता है कभी कभार कि बीमारी की वजह से या कमज़ोरी की वजह से या किसी भी वजह से कभी कभी मरीज़ 8-8 दिन तक बेहोश पड़ा रहता है, 8 दिन के बाद फिर होश में आया। वो ऐसा मरीज़ है जो बार बार बेहोश हो जाता है। अच्छा, ये मरीज़ ऐसे होते हैं कि फ़क़त बुढ़ापे में नहीं, कुछ लोग जवानी में भी इस तरह के मरज़ में होते हैं कि अचानक बेहोशी तारी हो जाती है, एक दिन बेहोश रहे फिर होश में आ गए। या जिनको मिर्गी के दौरे पड़ते हैं उनके लिए भी ऐसा हो सकता है। मिर्गी का दौरा ऐसा पड़ा कि फजर से पहले दौरा पड़ा था, फजर के बाद ठीक हो गया, तो फजर की नमाज इस पर वाजिब नहीं है, ख़त्म हो गई, अब ना पढ़े तो कोई हरज नहीं। या जैसे हम मिसाल बता रहे हैं कि अस्पताल में 3 दिन कोई बेहोश रहा मरीज, दादा परदादा जो भी है वो बेहोश रहा, 3 दिन के बाद होश में आया, तो जो 3 दिन ये होश में नहीं था इसकी नमाज़ें पढ़ना ज़रूरी नहीं है, इसकी ये नमाज़ें कज़ा करवाना ज़रूरी नहीं। यानी अगर हम ये कह भी दें कि बड़े बेटे पर बाप की नमाज़ें वाजिब होती हैं, तब भी बड़े बेटे को ये 3 दिन की नमाज़ें नहीं पढ़नी, कज़ा नहीं करनी, इसलिए कि बाप पर वाजिब नहीं थी तो बेटे पर भी वाजिब नहीं है। हाँ, वही पागलपन में शुमार होगा उनका, उनके लिए भी वाजिब नहीं है। अच्छा, ये तो हो गई वो बात, यानी आप महसूस कर रहे होंगे कि ये उन अफराद को छूट दी गई है कि जो जैसा इन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि अपने जहनी तवाज़ुन में नहीं है, वो या तो वो बेहोश हैं लिहाजा जहन काम नहीं कर रहा है, या वो पागल हैं लिहाजा जहन काम नहीं कर रहा है, तो इन लोगों को छूट दे दी कि ठीक है आपको नमाज नहीं पढ़ी। मगर यही मसला तो सो जाने वाले का भी है, जो सोया हुआ है रात 2 बजे वो पूरे सुबह के टाइम पे सोया ही रहता है, तो उसका भी जहन काम नहीं कर रहा है, तो क्या हम इसको भी कहते हैं कि इसको नमाज कज़ा नहीं करनी? कहते हैं नहीं, इसका नहीं है, और वहाँ इसका मसला ये नहीं है, इसको तो नमाज कज़ा करनी पड़ेगी। चुनांचे ये अगर सो गया है तो अपने उठने का कोई इंतज़ाम करके सोए कि नमाज के वक्त में मैं उठ जाऊँगा और नमाज़ पढ़ूँगा, और अगर वो किसी वजह से नहीं पढ़ सका, इंतज़ाम किया ही नहीं था इसलिए नहीं पढ़ सका, या इंतज़ाम किया था मगर उसके बावजूद नहीं पढ़ सका, तो कहते नहीं इसको तो नमाज की कज़ा करना पड़ेगी। दून नौम, सोने वाले को इजाज़त नहीं है। फ़इन्नहु यजबु फ़ीहिल क़ज़ा वलव काना मुस्तौइबन, अगर ये शख्स सारा टाइम सोया ही रहा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो मतलब नींद की गोलियां खा के सो जाते हैं, वो ऐसी नींद की गोलियां खा के सो गया कि 24 घंटे ही सोया रहा मतलब, तो ऐसा नहीं कि 24 घंटे की नमाज माफ़ हो जाएगी, नहीं है, फिर इन सारी नमाजों की कज़ा करना पड़ेगी। सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद व आलि तहिरीन, इस मसले को यहाँ रोक देते हैं, अगरचे मुकम्मल नहीं हुआ है।